talk and discuss this whole story with me is General Narayanan. Good evening, Rajiv, and welcome to Gunshot. And we're going to touch upon something very interesting, yes, which we have been discussing. For the past 15 days, we've been discussing about this almost on a daily basis. Let me put it across to everyone who's listening. Ever since the time we did the show on 15th of July or 16th of July, just after the third plenum, jab khabar aaya tha ki he's sick and he's had an aneurysm and all that nonsense, stroke. From then to now, he's almost as if Xi Jinping hai hi nahi China mein. He's made one odd appearance. Ek bar wo Vietnam president ka jab maut hua tha, to uske isme he went to the Vietnam embassy. When the Italian prime minister went to China, he was there for a meeting, not for the guard of honor, he was there for the meeting. And then when the president of Timor-Leste went, he was there for one, two occasions. Other than that, not seen. Not only that, iske jitne cover hai, whether it's in South China Morning Post, whether it's in Xinhua, or in PLA Daily, or in Guancha, or wherever Chinese websites, iska cover nahi hai. Aur ye ajeeb hai, kyunki Xi Jinping's messages comes regularly, at least once every day, in one of those major newspapers. And in a week, there are at least, in any major newspaper, there are at least 2 to 3 times when his photo comes, he's active, he's gone here, he's gone there, he's made some statement, everything. So, why is he silent? What are the reasons behind his silence? We have our own theory. We might agree with it, not agree with it. But we are dealing in facts. Right? So, this presentation which we are going to give is a joint presentation which we have thought through. General Narayanan will take the lead and he'll give through the presentation and I'll keep adding up. And in the end, we'll see whether there is some similarity between Bangladesh and China. Yeah, aaj hi aaj humne socha hai. What a drop for past China. So ye baat ye hai. So ye hai background aapko de raha hu. So yeah, all yours, Rajiv. Just take on awesome. And I'll just get in whenever I have to. There are a few. ये तो छोटे मोटे इवेंट्स हैं वेर ही कैन कम इवन इफ ही साइलेंट स्पीक्स अ फ्यू वर्ड्स इट्स ओके वन मेजर टू मेजर इवेंट्स हैव अकर्ड फर्स्ट ऑफ अगस्त इज द वाज द 97th रेजिंग डे ऑफ द पीएलए एंड एवरी रेजिंग डे फ्रॉम द टाइम ही हैज टेकन ओवर ही हैज अटेंडेड अ परेड इन वन ऑफ द रीजन स्ट्रोक थिएटर्स and has always talked about PLA and that they must be loyal to CPC and whatnot. For the first time, he was missing, not seen. Next, before the October meeting, where major policy decisions for the future are taken along with the party elders, decisions are taken. They have a sitting in their seaport of Baidahe, which is in the Bohai Sea, where all the party elders are called. And this is always chaired by Xi Jinping. And you have posters put up in Baidahe everywhere of Xi Jinping, Xi Jinping, Xi Jinping, his reports of where he is going. And surprise, surprise, there is no report about him. Oh, yeah. But there is a report of Kaichi. Kaichi has been his PA in the beginning and risen up to the rank of principal private secretary. And he heads the general office of the CMC and the Politburo, a very strong man. Because he has the ear to Xi Jinping and these are the two offices which control that complete two complexes. And third plenum, beginning, he was there, then he's missing. Plenum, the third plenum is essentially on economics.
And one would have expected ki the premier would have sat there, Li Qiang. He was not there. Kai Chi presided over the third plenum. In what capacity? Though in the pecking order, in the Politburo Standing Committee, he's supposed to be number three. But in what capacity? Have you ever heard of a principal private secretary being number three in the Politburo? Today is virtually number two and he's calling the shots. So we'll just see what all could have happened. So if we could start. Yeah, we'll put on the thing. Yeah, is he sick, purged, dead? What has happened? कुछ तो हुआ है कुछ मेजर है गायब है एक महीना तकरीबन हो रहा है एक महीना तक 15 जुलाई से आज 11 तारीख हो गया है ही इज मिसिंग इन एक्शन या एंड वी आर गोना प्रूव विद फैक्ट्स ही इज बीन मिसिंग इन एक्शन दैट इज द इंपॉर्टेंट थिंग या नेक्स्ट लाइक आई सेड स्टार्ट ऑफ थर्ड प्लेनम काईची 97th रेजिंग डे ही इज मिसिंग फ्रॉम मीडिया मीडिया में इसका कोई नथिंग इज कमिंग आउट बट अभी हुआ है इस एक महीने में थिएटर कमांडर्स के रीशफल हुए मोस्ट इंपॉर्टेंट इज द सेंट्रल थिएटर कमांड वेयर दीज ग्रुप आर्मीज आर एक्चुअली मेंट दो रिजर्व बोलते हैं बट इज एक्चुअली मेंट फॉर प्रोटेक्शन ऑफ बीजिंग बट किसके ऑर्डर पे ये रीशफल हो रहे हैं इसकी बीवी पेंग लुआन या काईची द वरी इज विल चाइना विटनेस अ पावर स्ट्रगल और इज देयर ऑलरेडी अ पावर स्ट्रगल गोइंग ऑन विद इन सीपीसी यूथ इज वेरी रेस्टेड सो विल द सीपीसी सी समथिंग विद द यूथ आई लीव इट टू जनरल शंकर लेटर व्हेन ही कवर्स कंपेयरिंग चाइना टू बांग्लादेश व्हाट विल बी द इंपैक्ट ऑन चाइनीज इकोनॉमी Already the statements are coming out that they should look towards services. That means, abhi tak pura manufacturing pe focus tha. Suddenly saying the focus not on manufacturing, on services. Like e-service, apna food ka, sale ka, iske upar concentrate karna. I mean, something drastic is there. And impact on global economy, all said and done. China still is a major global supply chain hub, lower and mid-level technology to pura US or West China ke upar hi dependent hai. Hum bhi dependent hai kafi had tak kai cheezon ke liye. And puri duniya uske upar dependent hai mid and lower level pe. Kya hoga? Hum to sab high tech ke bare mein sochte hai India mein ki hum manufacturing karenge high tech ke bare mein. Mid or low level ka koi sochta nahi hai. Aapko takiya chahiye, takiya hi nahi milega. When your takiyas start becoming costly, फिर पता लगेगा कि क्या हुआ. Simple pillow becomes costly. It is like that in the West. They are facing this stark reality. Normal day-to-day things. Sir को अभी बता रहा था offline. मैं अभी अपना UPS बदला है. एक German make सबका देख दाख के best मुझे पसंद आया एक German make. वो खरीदा है. Where is it made? Made in China. कंपनी जर्मन है बट इट्स मेड इन चाइना इट्स नॉट मेड इन जर्मनी इट इज पार्ट सब अलग अलग जगह से आए हैं इट इज असेंबल्ड देयर इन चाइना एंड इट हैज कम क्या होगा ग्लोबल इकोनॉमी का अगर अंदर का पावर स्ट्रगल और बढ़ जाता है टू अ टर्मोइल विद द यूथ देन व्हाट विल हैपन नेक्स्ट या इसका पीएलए के साथ बहुत ट्रबल्ड लेगेसी है लेट अस सी व्हाट हिज लेगेसी हैज बीन नेक्स्ट जून 23rd को जो फॉरेन मिनिस्टर था चिनगांग ही गेट सैक्ड जुलाई में दो पीएलए रॉकेट फोर्स के जनरल्स आर सैक्ड ही समन्स द टॉप ब्रास अगस्त में इसका हैंड पिक चिंगांग वाज आल्सो हिज हैंड पिक पीएलए रॉकेट फोर्स के जनरल्स आल्सो हिज हैंड पिक इन्हें जो इसके अगेंस्ट थे उनको तो पहले ही सैक कर चुका है
अब जो इसके हैंडपिक्ड बंदे अब उनके सैक करने की बारी आ रही। ली शांगफू गया, 9 और दिसंबर में जनरल गए, एसएसएफ के कमांडर्स, एसएसएफ विच इज सपोज टू बी दी एक्चुअली द टीथ ड्यूरिंग पीस टाइम, उसके थ्री वॉरफेयर स्ट्रेटजी पूरा ये चलाता है, वो सैक हो गए, कमांडर और डिप्टी कमांडर, एसएसएफ को तोड़ दिया, तीन हिस्सों में अलग अलग बांध दिया, इट्स नो लॉन्गर अ सेपरेट फोर्स, नाउ दे रिपोर्ट डायरेक्टली टू दी सीएमसी। वाइफंगा जो पहले था पीएलएआरएफ का कमांडर रहा है, डिफेंस मिनिस्टर रहा है, उसको सैक किया। ली शांगफू जो हैंडपिक्ड आया था डिफेंस मिनिस्टर बनाया, उनको भी निकाल दिया है पूरा। और अभी कहते हैं, कह रहा है वो कि रेक्टिफिकेशन शुरू हो रहा है, जैसे सदर्न थिएटर कमांडर सडनली निकल गया है, नया आया है, जो अभी कहीं खबर नहीं निकली उसकी किसी पेपर में। ये जब 1 अगस्त के सेलिब्रेशन का वो सब हो रहा था, उसमें पता लगा है कि भाई एक नया सदर्न थिएटर कमांडर आ गया है, पिछला वाला था उसका क्या हुआ पता नहीं, वो 60-61 साल का ही है, अभी अभी बना है जनरल। उसी तरह से सडनली नदन थिएटर कमांडर नया आ गया है, लेकिन खबर मिली है कि जो अभी नदन थिएटर कमांडर आया है उसको सेंट्रल थिएटर कमांड भेजेंगे, तो सेंट्रल थिएटर कमांडर का क्या होगा? मतलब क्या काइची उसको लेके आ रहा है सेंट्रल थिएटर कमांड में? जैसे मैंने बताया था पहले कि ये रिस्पॉन्सिबिलिटी एसेंशियली बीजिंग का है, इसीलिए एक ग्रुप आर्मी बीजिंग में परमानेंटली रहता है बीजिंग के पास, तो क्या उसको लेके आ रहे हैं जिस पे भरोसा है? अगर वो बात है तो देन देयर इज मच टू वरी अबाउट कि आपको पीएलए पे भरोसा नहीं है, और ये आप ही ने हैंड पिक करके रखे सेंट्रल थिएटर, नदन थिएटर, ऑल दीज थिएटर्स आप ही ने हैंड पिक करके रखे, और उसी पे भरोसा नहीं है, तो बड़ा क्वेश्चन मार्क आ जाता है कि इंटरनल फिशर्स हैं क्या। आगे मैं बताता हूं कि अपने पॉलिट ब्यूरो में क्या फिशर्स बन चुके हैं। नेक्स्ट, अभी जो थर्ड प्लेनम था उसके पहले जून में पीएलए कमांडर्स को सबको बुलाया था, कौन मिसिंग था उसमें वो बताता हूं। पीएलए के बंदा मिसिंग था, वेरी इंपॉर्टेंट बंदा, बट इन दैट स्पीच इट इज एलिज्ड कि वो ही हैज टोल्ड देम टू बी प्रिपेयर्ड फॉर सिविल वॉर। एंड नॉट ओनली दैट यू नो, ये जो कॉन्फ्रेंस है वो दिस इज नॉट अ स्ट्रक्चर्ड कॉन्फ्रेंस, ये कोई प्रोग्राम में नहीं है, कुछ नहीं है, ये अचानक इसने सबको बुलाया, अचानक बुलाया, एंड एट अ प्लेस वेयर यू नो मऊ टुक अ कॉन्फ्रेंस 10 इयर्स बैक और 20 इयर्स, आई मीन यू नो नॉट 20 इयर्स बट ही स्टार्टेड अबाउट 30-40 इयर्स बैक, ही वेंट टू डिसिप्लिन द पीएलए, द लास्ट टाइम ही हेल्ड दिस कॉन्फ्रेंस वाज इन 2013 एट दैट प्लेस, इट्स अ पॉलिटिकल कॉन्फ्रेंस, बिल्कुल, दैट्स व्हाट इज द हेडिंग, पॉलिटिकल लॉयल्टी एट लॉयल्टी कॉन्फ्रेंस, लॉयल्टी कॉन्फ्रेंस। ये शियान है जगह, जो पुराना कैपिटल होता था, ये इनका भी ओल्ड रेवोल्यूशनरी बेस रहा है, एंशिएंट कैपिटल रहा है शियान में। जो लोग चाइना के बारे में पढ़ते हैं दे विल गेट टू नो कि उसी के पास व्हेन दे हैड अनअर्थ्ड द कंप्लीट चैरियट्स एंड हॉर्सेस एंड टेराकोटा सोल्जर्स, दैट इज इन दैट प्लेस। बट आई थिंक ही इज गेटिंग वरिड ऑन ली युआन। ली युआन एक रिटायर्ड मेजर जनरल है, पॉलिटिकल कमिश्नर पीएलए का, काफी वेट, काफी सपोर्ट है उसका विद इन पीएलए, प्रिंसलिंग है वो, पहले भी बता चुका हूं, ओल्ड उसका फादर हैड बीन द प्रेसिडेंट ऑफ चाइना अराउंड द टाइम द कल्चरल रेवोल्यूशन वाज ऑन 68-69, माओ ने उसको पर्ज किया था और जेल में मार दिया था। ली युआन उसका बेटा है, लास्ट ईयर अक्टूबर ही सेड इनफ इज इनफ और सारे प्रिंसलिंग्स को अपने नीचे इकट्ठे कर लिया एंड थ्रू एन ओपन चैलेंज टू शी जिनपिंग। आज तक शी जिनपिंग उस पर हाथ नहीं लगा पाया है, उसके बाद से जो बचे प्रिंसलिंग्स हैं उसके ऊपर हाथ नहीं लगा पाया है, डरा हुआ है, क्योंकि उसके पार्टी के अंदर और पीएलए के अंदर और पीएपी के अंदर भी काफी लोग तक हो गए हैं, तो शायद यही चीज उसको डरा रही थी, इसीलिए पीएलए को वार्न कर रहा था टू प्रिपेयर फॉर
civil war. So, anything you'd like to add, sir? Go ahead. We'll talk. Okay. Yeah. Ab iski biwi hai. Yeah, this is his second wife. His first wife was a inke one of the ambassador's daughter thi. Her father had moved to UK and he was not planning to come back, not in line with Mao. So she also went there and she wanted Xi Jinping to come there. Sochi hogi Xi Jinping ka father bhi purge tha, to wo aa jayega, wo aaya nahi, and they separated. Ye basically ek nautanki hai. She's a singer, full stop. Head of मेजर जनरल रैंक तो दे रखा है इन्होंने. इनकी आदत है कि जो कल्चरल ट्रूपे को कंट्रोल करते हैं उनको भी रैंक्स दे देते हैं. सो दो पीपल विल से कि ये तो मेजर जनरल है पीएलए में. शी बेसिकली हेड्स द कल्चरल एंड ड्रामा डिवीजन ऑफ पीएलए वेयर दीज ट्रूपेस गो फॉर एंटरटेनमेंट ऑफ ट्रूप्स एंड शी इज अ सिंगर. ये उसकी बीवी है. और स्पेकुलेशन आ रहा था कि ये चाह रहा है कि इसकी बीवी टू टेक मोर कंट्रोल. हो सकता है अभी जो आ रहा है खबर, जब इसका बोला था कि शायद इसको स्ट्रोक हो गया है 2022 में, ही सफर्ड विद अ सेरेब्रल एन्यूरिज्म, माने कि ब्लड वेसल फूल गया था ब्रेन में और ऑपरेशन करके निकालना था. उसके बाद से अभी जब परेड करता है तो इसका बायां हाथ पूरा ऊपर नहीं जाता है, थोड़े ही ऊपर जाता है, बाकी हाथ पूरा जाता है. दैट मींस ही हैज हैड अ माइल्ड स्ट्रोक इन दैट ऑपरेशन. इसीलिए लोग आगे बोलते हैं कि शायद उसको स्ट्रोक आ गया. क्या है पता नहीं, गायब जरूर है. हैज ही बीन पर्ज्ड, हैज काइची बीन केप्ट एज अ फेस टिल एवरीथिंग इज सॉर्टेड आउट. पेंग लियू यान का भी कोई खबर नहीं है. इफ शी वॉज टू बी टेकिंग द स्पॉटलाइट, तो मैंने एक्सपेक्ट किया था अगर स्पॉटलाइट है तो सीएमसी के सेलिब्रेशन, नहीं तो किसी थिएटर कमांड के सेलिब्रेशन में शायद ये प्रेजेंट होती. कहीं इसका कोई खबर नहीं है, कोई जिक्र नहीं है किसी पेपर में. और जब से शी जिनपिंग साइलेंट हो गया है मीडिया में, पेंग लियू यान भी कभी कोई खबर नहीं है अभी तक क्या कर रही है. या यू नो सो फार व्हाट जनरल नारायणन इज बीइंग डूइंग आप सबके लिए, ये है कि ही इज एस्टैब्लिशिंग कि जी जिनपिंग हैज हैड मेजर प्रॉब्लम्स विद द पीएलए और अंदरूनी तरीके से इसका भरोसा नहीं है पीएलए के ऊपर और कुछ ना कुछ गड़बड़ है. ओके, सो यहां तक दीज आर ऑल स्टोरीज वेयर you know what we have told you is where he's been active. Inactive ka abhi saboot denge. Ek aur cheez main jodna chahta hoon ki he has tightened internal procedures. Koi general media ke paas nahi ja sakta. Ye kahin iska socializing ka bhi isne pabandi laga diya. Kya kaam kar sakta hai, nahi kar sakta, kitna paisa le sakta, nahi le sakta, ye sab bhi tight ho gaya. Right? एक तरीके से वो डिसिप्लिन टाइट कर रहा है, दूसरे तरीके से जैसे जनरल नारायणन ने बताया अपना बीवी को लगा दिया इनोक्यूसली और पीएलए को कंट्रोल करने में है, क्योंकि पीएलए का कंट्रोल इज इंपॉर्टेंट अगर इफ ही हैज टू सरवाइव. अगर पीएलए का कंट्रोल नहीं है तो ये जनरल पार्ट सेक्रेटरी यू नो ही कैन बी बट ही विल बी, क्योंकि ये प्रथा रहा है माओ कंट्रोल द पार्टी थ्रू द पीएलए. Deng Xiaoping controlled the party through the PLA. Right? In fact, Jiang Zemin, jab general secretary tha, he was not in charge of the CMC. It was Deng Xiaoping who was in charge of the CMC. He controlled Jiang Zemin through the army. Same thing this fellow is doing. Only thing is, iske paas... Ditto with Hu Jintao, sir. Hu Jintao. Hu Jintao ko to 2.5 saal ke baad CMC mila tha. CMC ka mila. Jiang Zemin tha. तो, ने मेरे की तरफ से सोचता हूं कि एक गलती कर दी कि दोनों इसको पकड़ा दिया. इसको पकड़ा दिया, ठीक है. और तब से इसने ऐसे टाइट कर दिया कि
पूछो मत. सो देर इज सम प्रॉब्लम. मेरे हमारे हिसाब से, दोनों के हिसाब से, मेरे नहीं, हम दोनों के हिसाब से, और ये हमने आपको साबित भी कर दिया, देयर इज अ मेजर प्रॉब्लम बिटवीन शी जिनपिंग एंड द पीएलए. ठीक. या शिल वी मूव. या हाँ, अभी रॉकेट एयरफोर्स चीफ, अभी तो डाला जो चीफ ऑफ स्टाफ है उसको आप कह रहे हो कि भाई करप्शन के इन्वेस्टिगेशन में, तो मतलब रॉकेट फोर्स के अंदर अभी जो कमांडर है वो नेवी से आया, उसको रॉकेट के बारे में कख नहीं पता, ये बैलिस्टिक मिसाइल विसाइल के बारे में कुछ नहीं पता. उसके ऊपर एक पॉलिटिकल कमिसार बैठा है जो 1.5 साल उससे सीनियर है, वो एयरफोर्स से आया है, उसको इस फोर्स किस तरह से काम करता है कुछ नहीं पता. एक बेचारा चीफ ऑफ स्टाफ बचा था जो जानता था, अब उसको इन्वेस्टिगेशन में निकाल दिया, तो रॉकेट फोर्स में बचा कौन? बांग्लादेश में जब शुरू हुआ था उसी वक्त इसको भी निकाल दिया, इसको पार्टी से एक्सपेल कर दिया है सर. करप्शन इन्वेस्टिगेशन एक्सपेल्ड फ्रॉम पार्टी. रॉकेट फोर्स का बचा क्या? एंड हम सब कहते थे मेन इज नो वॉर नो पीस में एसएसएफ है, एंड उसके बाद जब लड़ाई शुरू होगा तो मोस्ट इम्पोर्टेंट इज द रॉकेट आर्म, और रॉकेट आर्म को ही अपने कचरा कर दिया. नेक्स्ट. ओके, अभी जैसे मैंने बताया आर्मी जनरल वू नान नया बना दिया है, और जो पुराना आर्मी जनरल है वांग शूबिंग वो कहाँ है किसी को पता ही नहीं, वो तो गायब गायब है. क्यों निकाला, क्यों ये चेंज हुआ, कुछ नहीं बताया. अभी तो बने थे ये, हाँ एक साल पहले बने थे ये सब. द बेस्ट पार्ट इज हम सब सोच रहे थे कि ये थिएटर कमांड्स बनेंगे तो खूब इंटीग्रेशन होगा, ये होगा. वन ऑफ द लार्जेस्ट नेवी इज विद द सदर्न थिएटर कमांडर, उस पर आर्मी जनरल ला रहे हो. एक ही इनका नेवल एडमिरल आया है अभी तक जो सदर्न थिएटर कमांड को कमांड किया है. आर्मी जनरल को क्या पता नेवी कैसे इस्तेमाल करना. ओके. और सदर्न थिएटर कमांडर इज ऑल द बल्क ऑफ योर सबमरीन्स एंड स्पेशली द न्यूक्लियर सबमरीन्स आर ऑल इन सदर्न थिएटर कमांड, क्योंकि साउथ चाइना सी में ही वो एडिक्वेट डेप्थ है जहां पे न्यूक्लियर सबमरीन ऑपरेट कर सकता है, बाकी ईस्ट और नॉर्थ में उतना डेप्थ नहीं मिलता. नेक्स्ट. अब यही हुआ है, जनरल वांग मिंग इज द न्यू वांग चियांग का फॉर्मल अनाउंसमेंट तो नहीं है लाइकली टू मूव टू सीटीसी, तो सेंट्रल थिएटर कमांडर का क्या होगा. और ये दोनों खबरें निकली हैं कहां, जब सेलिब्रेशंस की तैयारी हो रही थी और सेलिब्रेशंस हो रहे थे कि इंट्रोड्यूस्ड एज द न्यू कमांडर. इसका नदन थिएटर कमांडर का तो चाइना पीएलए डेली में भी नहीं आया, लियाओनिंग प्रोविंस के पेपर में आया हुआ है, लोकल पेपर में आया हुआ न्यू कमांडर. कुछ तो गड़बड़ है कहीं, क्योंकि इसके पहले ये सारा कुछ तो वहां पे आते थे ग्रेट हॉल में और सारा कुछ उनको शी जिनपिंग मिलता था, हाथ मिलाता था, सब करते थे, कुछ भी नहीं. आर्मी थिएटर कमांडर इज नॉट अ जोक. They are the highest rank that you can reach in Chinese military, apart from getting into the CMC. This is the highest rank in forces. CMC becomes a political appointment. Ye to in forces, this is the highest rank. Ye halat. So, अब वही दिखाया. अब ये स्प्रिंग फेस्टिवल मिलिट्री वेटरन सबसे मिल रहा है, फोटो शोटो है, 97th बर्थडे के इसमें कोई फोटो नहीं है. क्यों नहीं है? दिस इज अ मेजर इशू दैट इज कमिंग अप दैट ही इज एक्चुअली मिसिंग. क्या है, बहुत बीमार है, मर गया है कि जो हो गया है? वेटरन्स के साथ मेल मिलाप कर रहा है ये जो पीएलए डेली का, इट वाज जस्ट वन मंथ बिफोर, एक महीने पहले
एक महीने पहले आप देखिए वेटरन्स के मीटिंग के लिए तो चला जाता है, पीएलए का रेजिंग डे 97 रेजिंग डे में उसका फोटो नहीं है, उसका समथिंग व्हिच ही नेवर मिस्ड सर, मिस्ड समथिंग व्हिच ही नेवर मिस्ड सिंस ही बिकेम द जनरल सेक्रेटरी, जनरल सेक्रेटरी नेवर मिस्ड, ही इज मिसिंग, मिसिंग, दैट्स द पॉइंट. What we are trying to say, what we are trying to say is he's missing. He's missing in action. अभी मुझे एक्चुअली बड़ा शक आता है सर कि ये जो तीन इवेंट में जहां पे बंदा आया है, क्योंकि उड़ती उड़ती खबर कंफर्मेशन नहीं है दैट ही हैज देयर हैज बीन अ यूज ऑफ बॉडी डबल फॉर शी जिंग, हो सकता है क्या उड़ती उड़ती कंफर्म नहीं उड़ती उड़ती, हां बट वी विल नॉट टॉक ऑफ इट, हां कंफर्म नहीं. तो हमारे तरफ से वो तीन इसमें चुपचाप से आके गया है, आ तो गया है पर वो ज्यादा पॉलिसी डिसीजन नहीं दिया, ही इज नॉट मेड एनी बिग स्पीच, कुछ नहीं, राइट. ओके नेक्स्ट, अभी जो बोला था जो मेजर मीटिंग हुआ था उसमें जो मिसिंग था डिफेंस मिनिस्टर जोंग डोंग जुन, आप पॉलिटिकल मीटिंग बुला रहे हो पीएलए के लिए, डोंग जुन चैंपियन ही मिसिंग है, ऐसे कैसे हो सकता है, वो तो डिफेंस मिनिस्टर है आपका, क्यों नहीं लाया उसको, क्या बात हो गई, देयर इज कुछ तो कहीं ना कहीं कोई देयर समथिंग विच इज नॉट जेलिंग एज पर द नॉर्मल नॉर्म जो पिछले 10 साल से वो करता चला आ रहा था, और अभी तो और 2 साल आप ले लो 12 साल से करता चला आ रहा है, सडनली दिस लास्ट 1 month जो एक्टिविटीज हो रहे हैं शी जिनपिंग के, इट्स नॉट जेलिंग विद पहले किस तरह से होता था. ये इसके दाल में ना सिर्फ काला ही नहीं है, लाल भी है और नीला भी है और आसमानी भी है, सब कुछ रंग है, पीला नहीं है, तो गड़बड़ है, कहीं कुछ बात हो रही है. जैसे मैंने कहा था वो अभी बैदाहे में मीटिंग होती है वेटरन्स, वहां भी नहीं है पार्टी एल्डर्स के साथ, अक्टूबर में क्या बातचीत करना है उसका पूरा फाइनलाइज होता है, डिस्कशन होता है, गायब है. वहां पे रिपोर्ट्स जो निकल आ रहे हैं वो काइची के आ रहे हैं जो नंबर 3 है. सो कुछ मामला ढीला है. नेक्स्ट, अभी जल शंकर आपको बताएंगे कि देयर इज अ मेजर प्रॉब्लम इन द पीआरसीज इकोनॉमी. बहुत एक्सपेक्ट किया था कि ये थर्ड प्लेनम में कुछ ना कुछ निकल के आएगा, एंड सिंस ही इज बीन मिसिंग फ्रॉम डे 1, आई डोंट थिंक एनीवन देयर हैड एनी द करेज टू चेंज और डू एनीथिंग, एंड दे हैव ट्राइड टू डू एज इन माय अंडरस्टैंडिंग मोर ऑफ द सेम थिंग. And more of the same thing means it will only keep sliding more and more. Sir, over to you. Yeah, you know, अगर आप देखेंगे तो ये चाइना का जो फोर्थ क्वार्टर है वो डाउन हो गया. You know, everyone thought it will be over 5% growth, but reported is 4.7. Actually, it's about 2-3% growth ही हुआ है, और शायद और भी कम. ठीक है. और इस माहौल में ये थर्ड प्लेनम हुआ था. थर्ड प्लेनम क्या होता है? Third plenum is a meeting which is held once in 5 years to decide about the economic policy of the nation. Pehle to ye third plenum hona tha October mein pichle saal. Ye hua hai is saal July mein. Theek 9 mahine ke baad. Wo hua kyun? Because the economy was in a bad shape. Aur inke paas koi solution nahi tha economy ko sudharne ke liye. तो कुछ लाके न्यू प्रोडक्टिव फोर्सेस करके ये इसने बात किया है और न्यू थर्ड प्लेनम चलाया है. पर अगर आप थर्ड प्लेनम में देखेंगे, थर्ड प्लेनम के हेडलाइंस, ये 3 हेडलाइंस है, उसमें सिर्फ एक इनिशियल है जिसमें शी जिनपिंग है. जब हमें वो खबर आया था कि इसका क्या स्ट्रोक हो गया वगैरह, उसके बाद पूरा थर्ड प्लेनम का मैं ये हेडलाइंस दिखा रहा हूँ आप लोगों को, वहां कहीं नहीं है.
ये लास्ट वाला फोटो तो वो फाइल फोटो है, उसको उसके बारे में बाद में बात करेंगे. नो कवर. अगर आप थर्ड प्लेनम का जो कम्युनिक देखते हो तो दो तीन चीज इट स्ट्राइक्स एट योर फेस. फर्स्ट, देयर नो टॉक ऑफ कॉमन सिक्योरिटी, राइट? दैट इज टेकन आउट. कॉमन प्रॉस्पेरिटी, विच वॉज इज ट्रेडमार्क. Xi Jinping's trademark was common prosperity through COVID. वो एक बार भी जिक्र नहीं है वो पूरा कम्युनिक में. दूसरा, ड्यूअल सर्कुलेशन. ड्यूअल सर्कुलेशन का भी कोई कवर नहीं है. कवर क्या होता है? न्यू प्रोडक्टिव फोर्सेस वो एंड सिक्योरिटी. और लास्ट में नॉर्मली थर्ड प्लेनम में, हर एक प्लेनम में द लास्ट पैराग्राफ इज supposed to be the chairman's message, right? The general secretary's message. इस प्लेनम में इसका नाम ही नहीं है. Xi Jinping का नाम ही नहीं है इस प्लेनम में कि इसका ये है. उन्होंने राउंड अबाउट कुछ बताया है बट देर इज नो मेंशन ऑफ द चेयरमैन डायरेक्ट मैसेज टू द नेशन और टू द गवर्नमेंट और टू द पार्टी. दैट इज सरप्राइजिंग. So far, he is not present and he is being sidelined. That's what is being coming out. Okay. Then, this left one is from Xinhua. There was a, you know, one day before the third plenum, an article comes out giving Xi Jinping's great ideas, his, you know, direction to China, wagara, wagara. A 10,000 word article. The next day that article disappears. I have shown you the website. Blank. I've just lifted the website and shown it to you in this. This is a screenshot of the website. Finished. Even now you go, you'll not find that article. Okay? So, why? Obviously, there is some problem. Either he's sick and not able to do, or he is being sidelined. Okay? Then you look at their index. I've shown left top is Nikkei, right top is New York Stock Exchange, left bottom is Bombay Stock Exchange, and right bottom is Shanghai Stock Exchange. आप पिछले 5 साल का चारों stock exchange का movement देखिए. You know, I've evened out arrows देखे. अगर 5 साल पहले आप हर एक स्टॉक एक्सचेंज में $100 अगर आप इन्वेस्ट करते तो आपको बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में आपको शायद वो $200 हो जाता. अगर आप निकी में चले जाते तो $125 हो जाता. न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज में $150 होता. शंघाई स्टॉक एक्सचेंज में आपको $101 मिलता. इट हैज बीन द वर्स्ट परफॉर्मिंग इंडेक्स अमंगस्ट मेजर इंडेक्सेस. ये सिर्फ मैंने चार ही देखा है. आप लंदन ले लो, यू नो हैंगसेंग ले लो जो कोरिया का है, वगैरह वगैरह, सब में डाउन. ओके, इनका इकोनॉमी बिल्कुल खत्म, इनके स्टॉक्स खत्म, राइट? नो वन मेक्स मनी इन चाइना, द स्टॉक्स आर नॉट कॉस्टली. और तो और आज का खबर ये है कि इनका जो बॉन्ड्स है और इनका जो रेट्स है, इंटरेस्ट रेट्स, वो भी उलट गए. आप कहीं नहीं देखोगे कि इंटरेस्ट रेट ज्यादा है और बॉन्ड का रेट कम है. बॉन्ड के ऊपर कूपन रेट होता है, ठीक है ना? जब आप कंपनी से बॉन्ड खरीदते हो, बोलता है कि भाई आपको 8% दूंगा या 9% दूंगा. आप एफडी ले लोगे तो 5-6% देते हैं. चाइना में आज के दिन वो उल्टा है. खैर, वो 5 या 8% नहीं है, वो 2-3% ही देते हैं. पर बॉन्ड रेट जो है वो कम है, इंटरेस्ट रेट ऑन एफडी चला ऊपर चला गया. ओके, और एक और खबर है सर, दी वन ऑफ देयर टॉप 4 बैंक्स, दी चाइना एग्रीकल्चर बैंक ऑफ चाइना हैज फाइल्ड फॉर बैंक्रप्सी. ये अभी क्लियर आया नहीं, पर देखते हैं. इसीलिए मैंने इंक्लूड नहीं किया. होल लॉट ऑफ बैंक्स हैव कोलैप्स्ड, बट दिस इज टॉप 4 एंड दिस वाज वन ऑफ द 4 बैंक्स व्हिच वाज बीइंग यूज्ड फॉर टू फंड BRI. या सो लेट अस सी, जब वो आएगा उसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे.
क्योंकि उसके बारे में आज ही चर्चा कर देते तो कल क्या होगा. I thought maybe third plenum के बाद इसके बारे में कुछ तो बोलेंगे, कुछ कोर्स करेंगे. छू नहीं हुआ, छू नहीं आए, छू नहीं है उसमें. यहाँ ये चुपचाप चाइना वाले चुप बैठे हैं. ठीक, ये यू नो दिस इज फ्रॉम Guancha, Guancha.cn. Guancha is a news website, Chinese, which is run by a Stanford graduate. I'm forgetting his name. And it is a respected website within China. Now, if you look at this, this photograph is of Li Keqiang, who is their prime minister. What is this? Flood relief mein gaya hai. और Xi Jinping is गायब. और ये 1 August का है. ठीक है, 7 दिन पहले की बात है. So Li Keqiang goes for flood relief inspection वगैरह. Xi Jinping doesn't go. अब जहां तक मेरे को याद है, ऐसे कभी भी नहीं हुआ है where Xi Jinping has not gone for flood relief operations and overseeing. Flood relief हुआ, drought हुआ, he is there. क्योंकि it connects him with the people. तो आप देख लीजिए, PLA में नहीं आया, उसका कवर आता नहीं है थर्ड प्लेनम में, फ्लड रिलीफ में नहीं आता, इसके न्यूज़पेपर में कवर नहीं है, तो है कहाँ ये? और बैदाहे में भी नहीं है वो. बैदाहे में भी नहीं है अभी, ये लेटेस्ट है, आज का है. ठीक है क्या? ओके, आप ये माशाय जो है हुजिन, हुजीजिन, कौन है ये? ये ग्लोबल टाइम का एडिटर था पहले. ठीक है, ये भी गायब है. ये Xi Jinping का चहता है. ये पिछले 10 दिन पहले तक ये बड़ा बड़ा आर्टिकल लिखता गया, इंडिया के अगेंस्ट भी लिखा है, और ये आजकल साइलेंट है. ये साइलेंट का मतलब गायब. ठीक, ये सब संकेत है कि कुछ अंदर उथल पुथल हो रहा है. हाँ, कुछ गड़बड़ हो रहा है. गड़बड़ चाइना में क्या बोलते हैं गड़बड़ पता नहीं हमें. ठीक है, अब ये वांग हुनिंग जो नंबर 4 है, इज अ पॉलिटिकल आइडियोलॉग, उसके बारे में थोड़ा और बात भी बाद में करेंगे. ही कम्स आउट इन द लास्ट वीक ऑफ जुलाई टू से चाइना मस्ट अनब्लॉक इंटरनल सर्कुलेशन. Number 4 official, Wang Huning, says in warning of weak domestic demand. आज तक Wang Huning कभी economics के बारे में बात नहीं किया. और आज तक Xi Jinping has never spoken of consumption. उसको तो production ही बात हो रहा है. और ये जो Wang Huning है, Wang Huning was the political ideologue to Jiang Zemin, Hu Jintao, और ये पिछले 20 साल से ये पावर में है. आज तक इसने Xi Jinping के अगेंस्ट कभी नहीं बोला, आज बोल रहा है. ये यू नो संकेत है ये. और इस राइट, वी विल कम बैक टू दिस. सेक्रेटरी इसका ये स्क्रिप्ट राइटर रहा है. ऑल दिस वर्ड्स व्हिच वी हर्ड, हार्मोनियस राइज, पीसफुल राइज, ये सब इसके दिमाग का है. और आज ये महाशय बोल रहे हैं इंटरनल सर्कुलेशन बढ़ाओ, कंजम्पशन बढ़ाओ. जो ड्यूअल सर्कुलेशन नहीं चाहिए, इंटरनल सर्कुलेशन बढ़ाओ. इंटरनल सर्कुलेशन बढ़ाओ, और जो बिल्कुल Xi Jinping के सोच के विपरीत है. ठीक है, ओके. ह्यूआंग यीपिंग, ही इज वन ऑफ द मोस्ट इन्फ्लुएंशियल इकोनॉमिस्ट इन चाइना, एंड ही रोट इन दिस वेबसाइट vaccine.qq. ये चाइना का है. What has he written? He says the quality of growth is more important than the quantity of growth. Economy is easy to cool but difficult to heat up. Okay? And the importance of pursuing moderate inflation should be raised to the same level as pursuing GDP growth.
एक्सेस कैपेसिटी इज गेटिंग बैड एंड वर्स. एक्सेस ये कैपेसिटी न्यू प्रोडक्टिव फोर्सेस वगैरह किसका बोल है? जी चिनपिंग का. और ये आर्टिकल उसका विपरीत बोल रहा है. द पॉलिसी कॉन्सेप्ट ऑफ फोकसिंग ऑन इन्वेस्टमेंट एंड नेग्लेक्टिंग कंजम्पशन शुड बी चेंज्ड. इट्स अ डायरेक्ट क्रिटिसिज्म ऑन जी चिनपिंग. ओके. एंड ही सेज इंक्लूडिंग डायरेक्टली गिविंग मनी टू द पीपल इज द पॉलिसी ही सजेस्टिंग. एंड जी चिनपिंग थिंग इज Xi Jinping's viewpoint so far has been, don't give money directly to the people and make them lazy. He's never agreed to give direct stimulus. And here is this guy in a Chinese website. He's one of the most well-known and influential economists. He is giving this. He says debt must be addressed. The balance sheets of households, enterprises, local governments, and financial institutions are currently under great pressure. If the deteriorating trend cannot be stopped in time, it is likely to lead to serious consequences. Or all this is in Chinese. I have translated it and put it verbatim. Okay? So that you understand what is the discourse in China. And such a discourse against Xi Jinping's policies, can it come without someone supporting this fellow? Your view, Rajiv? Cannot come. ये तो अगर एक आधा भी निकल के आता है, जैसे पिछले साल PLA ने लिखा था कि we are not ready to fight, within 4-5 days it was out. यहाँ पे शी जिनपिंग ने जो बोला था वो आउट हो गया. आउट हो गया. इनके पहले का आउट नहीं हुआ. दैट इंडिकेट्स समथिंग रॉन्ग. समथिंग मेजर इज अमिस. हैज ही बीन पर्च्ड? या. ओके. देन वन वीक आफ्टर द थर्ड प्लेनम द पॉलिट ब्यूरो मीट्स टू ब्रेक द डेडलॉक ऑन इकोनॉमिक ग्रोथ. And the Politburo is presided by Xi Jinping. ये हुआ है meeting पिछले महीने, इस महीने के पहले, sometime it happened this meet, but there's no news. That is what जो of मैंने बता रहा था आपको, that where they have spoken about shifting from manufacturing and concentrating on services. It's not come in black and white the way it normally happens. Correct. When there's a policy shift. ये उड़ती उड़ती कबर टाइप है. वो कहीं और इधर कर दिया, उधर कर दिया. देयर नथिंग वेदर आई हैव सर्च्ड कैक्सिन, आई हैव सर्च्ड ईकाई, आई हैव सर्च्ड ऑल दीस मेजर इकोनॉमिक साइट्स. नो रिजल्ट्स ऑफ द पॉलिटब्यूरो मीटिंग हैव कम आउट. ओके. सो दिस राइट, दिस कम्स लास्ट 10 डेज बैक. दिस आर्टिकल व्हिच आई शोड यू अर्लियर, ही इज अ पार्टी आइडियोलॉग फॉर एंड स्पोक्सपर्सन फॉर Taiwan affairs and Xinjiang, and as an ideologue. He's never spoken about economy. For the first time, he speaks about the economy. And then, lo and behold, today, they say, China's third plenum highlights the quiet rise of political theorist Wang Yuning. So, what do you have? Here is Wang Yuning. He's talking of something. Now, iska articles aate hain, do teen, ki he is rising. वो बैदा है में काइची टॉक्स. सो इज देयर अ स्ट्रगल? और ये देखिए, ये इनका जो पैकिंग ऑर्डर है, सबसे पहले जी चिनपिंग, उसके बाद ली कियांग, तीसरा है काइची और चौथा है वैंग योनिंग. और इसमें ये प्राइम मिनिस्टर का आज अभी तक बात नहीं हुआ. वो भी अपना चाल चलाएगा. सो वन दो तीन चीजें बड़ा क्लियर है. एक तो इनके अंदरूनी हिसाब किताब में कुछ गड़बड़ है. Xi Jinping is not in the open. He is not talking. We don't know whether he is sick or whether he is dead or he has been purged or there is a struggle on. But one thing for sure, overall, is a problem. Okay? Now, yeah, how do you crystal gaze? Go ahead. Crystal gazing PRC ka aur lessons hum kya draw kar sakte, humne kya karna hai. Next. Abhi पहले केवल जेजियांग गैंग बोलते थे, जो
इनके साथ होते थे, लेकिन अभी जो खबर निकल के आई है इसमें ये मल्टीपल फैक्शंस आ गए। ज़ेजियांग एक जगह है जहां से प्रोविंस जहां पे उसने काम किया था, तो एक ग्रुप जो लोग ज़ेजियांग से हैं उनके फैक्शन है। फुजियान में भी काम किया था शुरू शुरू में, वहां के आ गए हैं। शैनडोंग में भी लास्ट में काम किया था, वहां के भी तीन चार इकट्ठे हो गए हैं। शंघाई फैक्शन है एक दो जो शंघाई से, जैसे लीचियांग शंघाई से है, और जो बचे कुचे वहां पे हैं उनको सपोर्ट मिलता है जो जियांग ज़ेमिन लेट जियांग ज़ेमिन के बंदे हैं वहां पे अपने शंघाई के। बीजिंग फैक्शन है एक दो हैं जिनको सपोर्ट मिलता है टंग शाओपिंग के। इसमें फिर एक प्रिंसलिंग फैक्शन आ जाता है, इसमें दो तीन है। इसमें दो बंदे हैं जिन्होंने अपने कार्ड कहीं नहीं खेले थे किसी फैक्शन के साथ, जिनका ज्यादा जिक्र हो रहा है, काइची और वांगहोनी। वो किसी फैक्शन में जुड़े नहीं थे। एक मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स का फैक्शन बना था ली शांगफू के नीचे, वो टूट चुका है अभी। मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स के दो तीन बंदे जो थे हेड्स, उनको भी सैक कर दिया। इसमें कम्युनिस्ट यूथ लीग को बिल्कुल ही नकारा कर दिया था, जिस तरह से हु जिनटाओ को निकाला था, क्या उसका फैक्शन आया है? और यूथ मैंने अलग से दिखाया कि क्या वो किस फैक्शन के साथ जुड़ेंगे, क्या वो काइची और वांग हुनिंग को एक्सेप्ट करेंगे, क्योंकि वो तो फेस है एक्चुअली शी जिनपिंग के साथ। अब क्या सीपीसी में कंट्रोल है, क्या सीपीसी के अंदर भी ये हो जाएगा कि अपना सुलह हो जाएगा सीपीसी के अंदर एंड अ न्यू लीडर कम्स आउट, और विल प्रिंसलिंग फैक्शन जो बाहर से ल्यू युआन सपोर्ट करता है, ही हैज स्पोकन अबाउट चाइना शिफ्टिंग टुवर्ड्स अ पार्लियामेंट्री सोशलिस्ट डेमोक्रेसी। ये वो वर्ड यूज करता है विच इज वेरी कॉमन टर्म बीइंग यूज्ड बाय सम ऑफ द यूथ आउटसाइड, जो ताइवान गए थे इलेक्शन देखने के लिए। अब ताइवान के यूथ कह रहे हैं इनको कि अगर आप डेमोक्रेसी में आना चाहते हो तो हम आपके साथ हैं। तो जब डेमोक्रेसी इस तरह से बनता है, विल इट बी विद और विदाउट ताइवान, बहुत अंतर होता है पूरे जियोपॉलिटिकल इसमें यूएस के लिए। कहने के लिए तो आसान है कि डेमोक्रेसी होना चाहिए, लेकिन आप देख लो मनरो डॉक्ट्रिन के मुताबिक पैसिफिक इस यूएसएस बैकवाटर किसी और पावर को परमिट नहीं करेगा। अगर ताइवान के साथ मिलके मेनलैंड चाइना इकट्ठा हो जाता है तो देन द चाइनीज नेवी इज ऑन इन द पैसिफिक, ताइवान के दूसरे साइड पहुंच गया। बट इस सब में ये है कि झटका उनके इकोनॉमी को, जैसे जनरल साहब ने बताया था, काफी जोर से लगा हुआ है, अभी तक नहीं है। तो इसीलिए मेरा स्टेटमेंट है, दस एंडेथ द ड्रीम बिफोर इट बिगैन, जो सपना शुरू होने से पहले ही खत्म हो गया बेचारों का, चाइना ड्रीम करना चाहते थे। अभी देखता हूं मेरे तरफ से, मैं जो सोचता हूं इकोनॉमिकली, मैं जियोपॉलिटिकली नहीं बता रहा हूं, नेक्स्ट कि भाई हमें इंश्योर करना है अगर हमारा ग्रोथ है स्टेबल एंड सिक्योर एनवायरनमेंट विद इन, प्लस हमारे जितने भी प्रॉब्लम्स आते हैं एनवायरनमेंट के अंदर के तरफ, ये सब बाहर से आते हैं। तो यू हैव टू इंश्योर योर एक्सटर्नल सिक्योरिटी ऑल्सो। और एक चैलेंज हमें आ चुका है ऑलरेडी, अनदर फ्रेश चैलेंज ऑन द ईस्टर्न फ्लैंक। सेकेंड मुझे यही निवेदन है, लोग कहते रहते विल इंडिया बी द नेक्स्ट चाइना, आई डोंट वॉन्ट इंडिया टू बी द नेक्स्ट चाइना, बी ए स्ट्रॉन्ग भारत या हम अपनी तरफ ग्रो करें, हम चाइना को कॉपी क्यों करें? We should, the worst fate which will befall us is to become another China. Another China. Then you will face the same problems. That means you will again go for exports and stop your internal consumption. No. Let us be a strong Bharat and maintain balance between internal consumption and exports. Don't just look at exports. क्यों बोल रहा हूँ internal consumption? You're missing out the low and medium tech production under the hope and push for high tech. No, दोनों पैरेलल चलते हैं। लो एंड मीडियम टेक को भी उतना ही जोर आपको आत्मनिर्भरता में देना है। हम आत्मनिर्भरता में केवल हाईटेक के पीछे भाग रहे हैं।
कि अरे वो 3 नैनोमीटर का मेरे को चिप्स बन जाएगा, इसका मेरे को चिप्स बन जाएगा, वो बन जाएगा, मेरे को वो टेक्नोलॉजी चाहिए। आपके नॉर्मल ये जो जैसे मैंने बताया था यूपीएस बनता है, वोल्टमीटर्स बनते हैं, वोल्टेज रेगुलेटर्स बनते हैं, आपके बल्ब्स बनते हैं, क्या क्या चीज आम डेली यूज के लिए बनते हैं, बनाइए ना थोक में उसको, उसको भी एक्सपोर्ट करो, उससे भी आपको एक्सपोर्ट आएगा, आपका इंटरनल कंजम्पशन भी होगा और एक्सपोर्ट भी आएगा। एंड इन चीज को करने के लिए भाई साहब 3 चीज की जरूरत है, इंफ्रा इंफ्रा इंफ्रा। थैंक यू। इंफ्रा नहीं है तो आप कख नहीं कर सकते। ईज ऑफ डूइंग बिजनेस, हम बोलते रहते हैं, यू हैव टू मॉडिफाई द रूल्स, सिंगल विंडो क्लियरेंस, ताकि इन्वेस्टमेंट्स एफडीआई और आपको अट्रैक्शन होगा। आप करना चाहते हो बट दैट कैन नॉट हैपन विद एफडीआई, एफडीआई हैज टू कम फ्रॉम आउटसाइड, सो यू हैव टू मेक इट, यू हैव टू ल्योर दैट एफडीआई। एंड लास्ट पॉइंट बताता हूं, आपको खरीदने की जरूरत नहीं है कि भाई ये रिसोर्स है तो पूरा माइन खरीद लूं, ये खरीद लूं, इन्वेस्ट कर दीजिए, सिक्योर योर रिसोर्सेस जो भी बाहर से आता है बाई इन्वेस्टिंग एट द सोर्स। 25-30% तक का इन्वेस्टमेंट दे दोगे तो आपका तो डायरेक्टर बैठ जाएगा वहां पे उनके बोर्ड पे, उसी तरह से करो ना। आप खरीदने जाओगे तो शोर शराबा होता है, आप खरीदो मत, धीरे धीरे इन्वेस्ट करो। जो जियांग ज़ेमिन ने शुरू में किया था, उनके जो पॉजिटिव्स हैं, देखो वी मे से व्हाटएवर अबाउट चाइनाज इकोनॉमिक ग्रोथ बट देर आर अ लॉट ऑफ पॉजिटिव्स वी कैन टेक आउट फ्रॉम दैट, उससे तो सीख ले लो, अगर वो कर सकता है तो हम क्यों नहीं कर सकते। उसने भी ऐसे ही किया था, धीरे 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 करके सारे इन्वेस्टमेंट कर करके फिर टेक ओवर किया। अब अभी जैसे मैं बताता हूं, आप डायरेक्टली एक पोर्ट टेक ओवर किए, शोर शराबा हो जाता है, इसने पोर्ट ले लिया, वो ले लिया, प्रेशर आ जाता है, अटेंशन आ जाता है आपके। आप अभी ग्रो कर रहे हो, ये वहम में मत रहना कि आप ग्रो कर गए हो, यू आर ग्रोइंग, सो इन्वेस्ट करिए, उनके साथ जुड़िए और फिर धीरे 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 4-5 साल 8 साल के बाद आप टेक ओवर कर लीजिए। जब धीरे धीरे टेक ओवर करते हैं वो शोर शराबा नहीं होता, तो उस तरह से आपको अपने रिसोर्स को सिक्योर करना है। व्हेन वी टॉक ऑफ सिक्योरिटी, सिक्योरिटी इज नॉट जस्ट मिलिट्री इन यूनिफॉर्म यार, और मेन यूनिफॉर्म इनसाइड, सिक्योरिटी कवर्स मल्टीपल डायरेक्शन, रिसोर्स एंड एनर्जी सिक्योरिटी इज ऑल्सो मेजर थिंग फॉर यू, That also comes under security. Yeah. आपका जो सपना है to be a strong nation, वो सपना आपका bitter नहीं हो जाना चाहिए कि हम नहीं कर पाए। Okay. अभी हम थोड़ा एक tangent में चलते हैं। Domino effect. Domino का मतलब क्या है? एक गिर गया तो बाकी गिट्टी भी गिरते जाएंगे। क्या ये जो भी हो रहा है बांग्लादेश के अंदर, क्या ये चाइना में भी हो सकता है? ये खबर और ये सोच मेरा अपना नहीं है, मैं सच बताना चाहता हूँ। ये जब मैं ये चाइनीज यूट्यूब और बाकी देखता हूँ तो ये मेरे को आइडिया आया, यू नो, व्हेन आई रीड न्यूज देयर। सो व्हाट इज द होल स्टोरी? पहले देखिए मेजर लेसन बांग्लादेश का क्या मिला हमें। भले ही कितना भी डेवलप कर लो आप, अगर इफ द एस्पिरेशंस ऑफ द पीपल आर नॉट मेट, राइट, नो डेवलपमेंट विल टेक इट फॉरवर्ड एंड दे एक्चुअली वर्क एट क्रॉस पर्पसेस इन द रियल वर्ल्ड। सी, बांग्लादेश डेवलप्ड, इट हैड द बेस्ट यू नो इंडिसेस, सोशल इंडिकेटर्स वर सम ऑफ द बेस्ट, one of the best GDPs, very high, you know, income rates, everything. And yet, aap dekhiye kya ho gaya. Kyunki people's aspirations were not met. Okay. So, is this something which can happen in China? We are examining this out of the box. Ye completely out of the box thinking hai ye. Primarily because that was led by the youth, what happened in Bangladesh. So we say whatever that they were brainwashed, jo kuch bolo, it was led by the youth.
okay, because the youth aspirations were not being met. Not met. आप ये बोल सकते हो यूएसए ने किया, चाइना ने किया, पाकिस्तान ने किया, उसने किया, इसने किया, उसने किया, बट ऑन ग्राउंड यूथ डिड इट. ओके, नाउ व्हाट इज द स्टेटस इन चाइना? देखिए, सी द कंडीशंस. हसीना, शेख हसीना वॉज सेड टू बी ऑटोक्रेटिक एंड रिमोट. सेम प्रॉब्लम विद शी जिनपिंग. He is completely autocratic. He is remote. And he is not effective today. Or at least it doesn't seem to be as effective. Sheikh Hasina was supposed to be a princeling. She is a princeling. After all, Sheikh Mujib ka ladki hai. Even the other one, Khalida Zia, is also a princeling of some kind. Ziaur Rahman's wife. Yeah, Ziaur Rahman's wife. So princelings have been ruling Bangladesh. It is not like, you know, India ek chai bechne wala prime minister ban gaya. Wo princeling thodi na hai. Wo to apne mehnat se aaya upar. Par yahan to princelings hai, ya communist party hai, princelings hai, yahan bhi princelings hai. Economic slowdown. Bangladesh, why is Bangladesh is halat mein? Bangladesh is in this condition because its economy broke down. And its economy broke down sharply. Yes, everyone says China is number two economy. It is. But it is also going through a slowdown. And in a closed society like China, do you know what the real problem is? We don't know. I can keep reading any amount of, you know, Chinese newspapers and, you know, all that, and see YouTube channels. Make a guess, everything. But I still don't know what's happening in China 100%. We still don't know what's happening within that Politburo. We are making a big guess. Things could be actually even worse. Okay. And then there are high population densities. Bangladesh has got some of the highest population densities in the world. So has China's East Coast. Their cities. Okay, and what's the problem of high population densities? In where there's high population density, our pricing is easy. Okay, it is like dry grass. You put, you know, you just put a tinder and it'll go. And to make matters worse, China has got tremendous communication. Before things happen, if things light up, and with the, you know, he's explained to you all the factions which are there. Plus, we have shown to you there's some dissent between the top 4-5. In any case, Xi Jinping is silent. So this high population density of China is a problem. It's similar to Bangladesh. Then there's the issue of youth unemployment. Major, major, major issue. ये जो तंगपिंग शुरू हुआ है और ये बाइलान शुरू हुआ है इन चाइना इज बिकॉज ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट. द अनएम्प्लॉयमेंट इज सो मच दैट लास्ट ईयर दे स्टॉप पब्लिशिंग द अनएम्प्लॉयमेंट फिगर्स. एंड नाउ एज द इकोनॉमी इज गोइंग वर्स, द अनएम्प्लॉयमेंट इज ऑल्सो गोइंग वर्स. We've just said both countries have problematic and unsupportive armies. We've shown you how PLA and Xi Jinping are at daggers drawn with each other. If PLA and Xi Jinping are daggers drawn at each other, what will be the state between PLA and other members of the Politburo who might not have control? Standing committee of the Politburo, who don't have a seat on the CMC. Okay, after all, the common chaps are only two chaps who are in the CM Politburo. The 25-member Politburo, only two chaps from the Central Military Commission are there. So you see the similarity between what's happened in Bangladesh and what's happened in China, or what's happening in China. Right, second, and very major issue. On 21st July,
this year. If someone had said ki bhai Bangladesh mein political coup hoga and the prime minister will leave the country, we would all laughed at it. Hamare khwab mein bhi nahi tha. Par 5 August ko kya hua, 2 hafte ke baad paisa palat gaya. Complete turnaround. The whole thing collapsed. Can this happen in China? I'll leave it to you. Common sense tells me it cannot happen. But when revolutions happen, sense is not common. It's completely uncommon. Yeah. 2 points. Economic slowdown. The Chinese economic slowdown is more also because they depended too much on exports. Bangladesh economic slowdown also because the main thing was the garment export to the West. West doesn't have the money. So that amount they can't pick up, and they had started expanding like just like China. You badly hit. Second, the major issue which comes out here, sir. The Chinese have always been taught this concept of mandate from heaven. Jo ruler hai, wo has the mandate from heaven to rule. Aur jab koi major natural disaster ya is tarah se economic disaster hota hai, us waqt kaha jata hai ki ye mandate from heaven toot gaya hai, aur phir ladai hoti hai, koi bhi apna टोपी रिंग में फेंक सकता है कि आई एम देयर विद द पीपल. अब ये इतना इकोनॉमिक स्लोडाउन हो गया है, इतना अनएम्प्लॉयमेंट हो गया है, आर द पीपल लुकिंग एट इट कि मैंडेट फ्रॉम हेवन इज गॉन. नाउ किसके लिए गया है? शी जिनपिंग के लिए गया है या सीपीसी के लिए गया है? मुद्दा ये है. और किस तरह का टर्मोइल होगा, क्या होगा, किसने टोपी फेंका है रिंग में कि मैं भी तैयार हूं लीडर बनने के. पॉलिट ब्यूरो में केवल स्टैंडिंग कमिटी में केवल 2 बंदे हैं जो दोनों जगह थे, पॉलिट ब्यूरो स्टैंडिंग कमिटी एंड अपना सेंट्रल सीएमसी में. सीएमसी में शी जिनपिंग जो चेयरमैन था, काइची जब रिस्ट्रक्चर किया था तो देर वॉज ए ऑफिस मेड, गवर्नमेंट ऑफिस मेड विच वुड कंट्रोल ऑल द 14 विंग्स ऑफ द सीएमसी, उसमें बैठाया था काइची को. सो काइची इज देयर, काइची इज हियर. बाकी पोलिट ब्यूरो के अंदर जो 2 वाइस चेयरमैन थे वो हैं अंदर, वांगहुंग झांग याउजिया एंड करके जनरल है, ये 2 जनरल जो वाइस चेयरमैन है. बट द डिफेंस मिनिस्टर इज नॉट, द डिफेंस मिनिस्टर स्टिल नॉट देयर. नो नो नो, डिफेंस मिनिस्टर तो कहीं कुछ नहीं है, पॉलिट ब्यूरो में नहीं है, वो केवल सीएमसी में है बिकॉज ऑफ हिज. डिफेंस मिनिस्टर इज नॉट इवन इन द पॉलिट ब्यूरो. सो यही 2 हैं जो पॉलिट ब्यूरो में है, और एक काइची है. अब इनके इसमें झांग याउजिया हैज बीन वेरी क्लोज टू शी जिनपिंग, ये ब्लड ब्रदर करके उनको बोलते हैं, क्योंकि झांग याउजिया के फादर भी पर्ज हो गए थे और सडनली सारी दोस्ती खत्म हो गई थी इनकी. पीपल यूज टू लाइक इट, तो इससे बड़ा है, 1.5-2 साल बड़ा है ये झांग याउजिया, वही इसको संभाल के इसको रखा हुआ, तो इसलिए उसको ब्लड ब्रदर बोलता है. दूसरा जनरल तो नहीं है, वो तो बहुत जूनियर है. तो अभी इट विल बी इंटरेस्टिंग कि पासा जो कहते हैं ना, ऊंट किस करवट बदलता है, देखना पड़ेगा. वी डोंट नो, तो वी माइट बी कंप्लीटली रॉन्ग, ये भी मैं हम बता रहे हैं, क्योंकि चाइना में गेस करना बड़ा मुश्किल है. राइट, ये हम दोनों बात करके एक एक जोड़ जोड़ के न्यूज आपको, वी हैव स्ट्रंग टुगेदर समथिंग. कुछ तो है, जैसे वो वैसे भी प्रद्युमन कहता है ना, दया कुछ तो गड़बड़ है. कुछ तो गड़बड़ है, ठीक है. तो विल लीव दिस गड़बड़ यही, आप सोच विचार कीजिए, देखते हैं, लेट्स सी हाउ थिंग्स मूव. विल कीप आवर यू नो एवरीथिंग ओपन.
Okay, I think we've had a terrific discussion today. Before I give a final remark and say thank you, your 1 minute, Rajiv, on this whole story. Yes, and then this is a, Abhi, there is a geopolitical churn going around everywhere. उसके अंदर जो हम भूखा वर्ल्ड बोलते हैं, बानी वर्ल्ड बोलते हैं, उसके अंदर आपके नेबरहुड में काफी चर्निंग हो रहा है। एक तो बांग्लादेश का हो गया, मालदीव्स अभी हिल रहा है चीन के साथ, आपके साथ, क्या करूं क्या नहीं करूं, ये करूं, इंडिया आउट बोल दिया, मैं क्या करूं। बांग्लादेश में भी वो इंडिया आउट बोल रहे हैं, कैन ही सर्वाइव, बिकॉज उसके तीन जगह से तो भारत से घिरा हुआ और कोई देश के साथ है नहीं, छोटा सा 80 odd kilometers ही है उसका बॉर्डर विद म्यांमार। एंड जो निकल के आ रहा है अभी, सर्कमस्टेंशियल एविडेंस है सारे, शी इज मिसिंग, दैट देयर सीम्स टू बी अ बिग चर्निंग गोइंग ऑन इन चाइना पीआरसी में, विच यू हैव टू लुक एट एंड सी व्हाट आर द अपॉर्चुनिटीज दैट यू गेट, व्हाट कैन यू डू, हाउ can you make sure that something happens as it is beneficial in the long run for you? और ये जो churning हो के जो ये सारा situation होता है, अगर आप सोचते हो कि आज मैंने कर दिया तो year end के साथ हो जाएगा, I'm sorry, these are medium to long term things that you have to plan. Yeah, whatever we have presented today is based on facts. We have not speculated. If you ask me, is Xi Jinping still in chair? I don't know. He might be in chair. Is he effective? I don't know, but I don't think so. I don't know if he's effective or not, but our assessment is that he is not effective. Is there a problem going on in the Communist Party of China? It appears so. And this has come out in the past 2-3 days. Somewhere articles about Wang Yuning are coming, something about Sai Chi are coming somewhere else. So it appears there's an issue. What about their economy? It's going down. What about their military commitments? They're almost at war with Philippines. And Japan is also not happy with them. Right? So there are issues with China. Okay. Now everyone thinks China has a hand in Bangladesh. It has a hand in Bangladesh. But can it do anything? We don't know at this point of time still. Bangladesh is also an evolving situation. Remember, Bangladesh, whatever has happened, is only 5 days. Today is the 6th day. वहाँ तो अभी तक stability भी नहीं है. Will our neighborhood improve? It will not improve in the next 6 to 8 months. 2 years back, our neighborhood was under our grip. Today, it's completely out. Right? Plus, there is larger instability. There is instability in China. Russia has got its own problems with Kurds, counteroffensive. Our good relations with USA have gone for a toss. Iran has still not retaliated against Israel. That is still boiling. Abhi tak wo kabhi bhi ho sakta hai wo. So there's a whole lot of instability around. In this instability, the person who remains stable and calm will be the winner. And we should aim for that. And not go around doing your own fighting. Because in the long run, we have to improve our economy, grow, and be a good power. Right? That's the last thing I wanted to say. We need to exercise strategic patience at this point of time and focus on growth. Okay. With this, I'd like to thank General Rajiv for having come and explained this whole business of Xi is missing so well. And I also like to thank everyone for patiently listening, and those of you who have contributed, thanks a lot. Good evening and Jai Hind to all of you. Thanks.